भाई रे भाई, आज हाईजैकर्स ने एक बस हाईजैक कर ली है। मुझे हाईजैक हुई बस को पकड़ने की जिम्मेदारी दी गई है, लेकिन इतनी सारी गाड़ियों के बीच मैं हाईजैक हुई बस को कैसे ढूंढूं? ठीक है, चेक करते हैं कि कौन सी बस हाईजैक हुई है। अरे लगता है यही वो हाईजैक हुई बस है। चलो चेक करके देखते हैं, लेकिन रुको, उसके पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करो। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इसे 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और हाँ, जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिखना मत भूलना। हाँ, यही वो हाईजैक हुई बस है। अब इस बस को छपटा करके पापड़ बना लिया।